हाय दोस्तों, कैसे आप सब। आप सबका फिर से स्वागत है हमारे चैनल पे। कल आप लोग को बताए थे कि ये एक बाइक आया है, एक्सीडेंट बाइक के राइडर, उसी का देखिए आज काम चल रहा है। देखिए दिखाते हैं आप सबको। ये राजा भाई काम कर रहे हैं, हेडलाइट सेटिंग कर रहे हैं इसका। और इधर इसका हेडलाइट वाला इधर खोल के रखा हुआ है। ये पुराना वाला है, देखिए ये न्यू सेटिंग हो रहा है। और ये न्यू सेटिंग है, देखिए ये सारा पूरा अभी सेट होगा बाइक का। देखिए गाड़ी का सेटिंग कैसे होता है। राजा लगे में बढ़िया बैठो ना, अच्छा इनके बैठो आराम से बैठ, तब ने काम सही होता। एकदम घोड़ा दिए उठा ले और बैठे काम कर बैठा देना बढ़िया फंसे से बैठ जाओ एकदम। राजा आज कंप्लीट हो जाएगा भाई। इसका हैंडल नहीं आया, हैंडल बाद में लगेगा। हैंडल दिखा देना राजा, कितना टेढ़ा हुआ था। ये देखिए कैसा एक्सीडेंट हुआ, हैंडल पूरा एकदम घूम गया इधर से उधर।